बना दिया। हेलो दोस्तों, मैं हूँ मीठी मीठी प्यारी स्ट्रॉबेरी। अरे अरे पागल लड़की, रुक जाओ, मुझे इंट्रोडक्शन तो देने दो। अरे नहीं यार, ये मुझे ठंडे पानी में क्यों नहला रही हो? जल्दी निकालो, नहीं तो मेरे जुकाम हो जाएगी। अरे बाप रे, नहीं यार, इसने तो मेरे पेट में छेद कर दिया। पता नहीं यार, ये चुड़ैल कैसे कैसे एक्सपेरिमेंट करती रहती है। अरे चुड़ैल, अब तुम मुझे फिर टावर की तरह क्यों खड़ा कर रही हो? पता नहीं यार, अब ये इतनी अच्छी डेकोरेशन किस लिए कर रही है? अब तो मुझे बहुत टेंशन हो रही है। पता नहीं यार, अब ये ऐसी क्यों देख रही है? अरे नहीं, लगता है अभी मुझे खाने वाली है। और आप लोग देख क्या रहे हो? फटाफट लाइक एंड सब्सक्राइब करके इमोजी कमेंट कर देना।